अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का ये टॉपिक है पेन ढीली हो जाती है, बड़ी गंदी आवाज़ करती है। उसको बनाने का तरीका मुकम्मल हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहें। ये पेन के ऊपर हम पीतल का माल भर के फिर इसके अंदर फिर पूरी पूरी ठोक हुई मतलब कि इसके अंदर लगाते हैं होंडे के अंदर। अब हमारी पूरी वीडियो आपने देखनी है कि कैसे हम बनाते हैं ये और कैसे इसकी आवाज़ को हम ख़त्म करते हैं। पेन तो पूरी हो चुकी है। पेन इसके अंदर अब कैसे हम ठोक में लगाते हैं ये आपको दिखाते हैं। ये ना समझना कि ये पेन पूरी पूरी है, ये आराम से जाएगी। ये हथौड़ी के साथ हम इसे ठोकवा लगाएंगे, ये कभी भी आवाज़ भी ना करे, मोबाइल भी ना करे। ये